हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं मगराज बिल स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल मैकेनिकल मगराज में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ इलेक्ट्रिक वेल्डिंग की जानकारी शेयर करूंगा। इलेक्ट्रिक वेल्डिंग क्या है, इलेक्ट्रिक वेल्डिंग कैसे करते हैं, इलेक्ट्रिक वेल्डिंग करते समय क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो वीडियो पूरा देखें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर दें ताकि मेरा हर नया वीडियो पहुंच सके सबसे पहले आपके पास। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि वेल्डिंग क्या है। मेटल को फ्यूजन तापक्रम तक पिघलाकर जोड़ने की प्रक्रिया को वेल्डिंग कहते हैं। इस प्रक्रिया में जोड़े जाने वाले मेटल के किनारों को गर्म करके पिघलाया जाता है, जिसमें पिघली हुई मेटल आपस में मिल जाए तथा खाली स्थान को रॉड की सहायता से भर दिया जाता है। ठंडा होने पर जोड़ तैयार हो जाता है। इस प्रक्रिया को वेल्डिंग कहते हैं। वेल्डिंग करते समय कुछ सावधानियां रखी जानी चाहिए, जैसे वेल्डिंग करते समय भीगी या नम जगह पर खड़े ना हो, वेल्ड चिपिंग करते समय आंखों पर ऐनक हो, वेल्डिंग करते समय जेब में माचिस या लाइटर ना हो, वेल्डिंग बूथ का प्रयोग करें जिससे दूसरे लोगों को परेशानी न हो, अपने कपड़ों को तेल व ग्रीस से बचाकर रखें, वेल्डिंग करने की जगह को ज्वलनशील पदार्थों से मुक्त रखें, अपने आप विद्युत दोषों को दूर न करें, इलेक्ट्रीशियन को बुलाएं, फर्श पर इलेक्ट्रोड के एंड पीस ना फेंकें, उन्हें बर्तन में इकट्ठा करें आदि सावधानियां रखनी ज़रूरी है। वेल्डिंग करते समय वेल्डिंग के कुछ सहायक औजारों की ज़रूरत पड़ती है, जैसे ये हेड स्क्रीन, जो वेल्डिंग करते समय विकिरणों से चेहरे को बचाता है। वेल्डिंग करते समय हाथों में दस्ताने ज़रूरी होने चाहिए, जिससे वेल्डिंग की हीट से हाथ जले ना। वेल्डिंग करते समय हमारे पास संडासी या प्लास होनी ज़रूरी है, जिससे हम किसी गर्म वर्क पीस को आसानी से पकड़ सकें, उसे मूवमेंट करवा सकें। ज़रूरत के अनुसार चैनी और हथौड़ा भी पास होना चाहिए। दोस्तों, यह है वेल्डिंग मशीन। ये एसी से कन्वर्ट होकर डीसी में करंट बाहर फेंकती है। यह है वेल्डिंग केबल, जिसमें आगे होल्डर लगा रहता है और होल्डर में इलेक्ट्रोड को पकड़ के वेल्डिंग किया जाता है। और यह है दूसरा जो अपना ये अर्थ केबल है, जो जॉब को अर्थ देने में काम आता है। और ये इसके स्पीड पॉइंट है, इलेक्ट्रोड को किस स्पीड से गलाना है, ये उसके स्पीड पॉइंट है। और ये है इलेक्ट्रोड है, वेल्डिंग रॉड। ये अलग अलग नंबर की आती है, 12, 10, 8, 6। जॉब के रिक्वायरमेंट के हिसाब से रॉड का प्रयोग किया जाता है। यह है अपनी पावर सप्लाई। ये है, ये 2 फेस में भी चल जाती है और सिंगल फेस में भी। इसके कनेक्शन को उल्टा सीधा करना पड़ता है। ये 2 फेस और सिंगल फेस में दोनों में चल सकती है। जैसे सप्लाई ऑन करते हैं, इसकी लाइट जल जाती है, इसका मतलब ये मशीन अब काम करने के लिए तैयार है। और हम भी अब वेल्डिंग करने के लिए तैयार हैं। ये हमारे पास वर्क पीस है और ये 2 वर्क पीस हम वेल्डिंग से एक साथ जोड़ेंगे। तो इसमें थोड़ा थोड़ा ये वी किया हुआ है, जैसे जैसी रिक्वायरमेंट होती है जॉब की वैसे वी करनी पड़ती है। और हमने भी वी कर ली है। अब हम इसको वेल्ड करके देखते हैं। वेल्डिंग करते समय एक हाथ में होल्डर और दूसरे हाथ में हेड स्क्रीन रखना चाहिए। हैंड स्क्रीन को आंखों के सामने लाकर फिर होल्डर को जॉब पे टच करना चाहिए। ऐनक या हेड स्क्रीन के बगैर कभी भी वेल्ड नहीं करना चाहिए, उससे आंखें भी जलेगी
और चेहरा भी जल सकता है, चेहरा भी जलन होगी चेहरे पर भी। तो आइए अब हम वर्क पीस को वेल्डिंग करते हैं। तो सबसे पहले वर्क पीस को जोड़ने के लिए वर्क पीस के दोनों साइड, दोनों मुंह पे टैक लगाने होते हैं। तो सबसे पहले टैकिंग करते हैं। ये देखिए, इस तरह से सबसे पहले जॉब को टैकिंग कर लिया जाता है। वो मुंह पे दोनों साइड पे टैकिंग कर लिया जाता है। टैकिंग करने के बाद जॉब पर जिस जगह वेल्डिंग करना है उस जगह पर मशीन को आवश्यकता अनुसार स्पीड देकर वेल्डिंग किया जाना होता है। तो ये हमारा वर्क पीस वेल्ड हो गया है। ये कार्बन की पपड़ी आ गई ऊपर। ये देखिए, ये हमारा वर्क पीस वेल्ड हो गया है। वेल्डिंग करने के लिए सबसे ज़रूरी यह है कि वेल्डिंग इलेक्ट्रोड और जॉब के ऊपर वेल्डिंग इलेक्ट्रोड को टच करके हल्का सा उसमें जॉब में और वेल्डिंग इलेक्ट्रोड के बीच में गैप रखना ज़रूरी है। अगर वो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड उस पर चिपका रहेगा तो वेल्डिंग नहीं होगा, और ज़्यादा ऊपर रहेगा तो भी वेल्डिंग नहीं होगा। एक हल्का सा गैप रहेगा इलेक्ट्रोड और जॉब के बीच में, तभी वेल्डिंग सही हो पाएगा। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।